बहुत देर से मैं वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा था, पर ये पंखे की आवाज़ मुझे वीडियो बनाने ही नहीं दे रही। फिर मैंने सोचा क्यों ना आज मैं इस पंखे को रिपेयर करना ही सिखा दूँ आपको। कई लोग इसी समस्या से जूझ रहे होंगे कि उनके घर पे लगा पंखा इतना आवाज़ करता है। तो आज का हमारा वीडियो इसी पे रहेगा। हम एक पंखे को नीचे उतार के उसको सही करना, सही करके उसको लगाना, यानी कि उस पंखे की ए टू ज़ेड जानकारी आपको हम आज इस वीडियो के माध्यम से देंगे।